जिंकून आल्यानंतर आता या ठिकाणी गळा भेट घेतलेली आहे आणि टप्प्यात आला की विनिंग शॉट आधी सात दहा होते आता आठ आत दहा आत त्या ठिकाणी झालेत तर काय म्हणाल उमेदवार येतील तुम्हाला भेटायचे बजरंग बाप्पांनी अतिशय उत्तम निवडणूक लढवली आणि जनतेने देखील पुणे जिल्ह्यातल्या पवार साहेबांच्या विचाराला फुले आंबेडकरान विचाराला बजरंग बापा न साथ दी दावा किया जा रहा है कि आ, जो है अजीत पवार सात से आठ एम एल आप लोगों के संपर्क में है मत निकालिए अब ये बात बहुत महत्वपूर्ण है सरकार स्वागत है तो की वजह से भीड़ के हमारे पास सीटें निकल के आएगी विधानसभा होगा इसका आप लोगों की तरफ से स्वागत होगा पार्टी में वापसी करना चाहे आपको किसी ने ये सवाल पूछने के लिए मुझे बताया है रोहित पवार विधायक कौन है जिन्होंने ये सवाल पूछने के लिए आपको अपनी की पार्टी के विधायक रोहित पवारा है या फिर जो रोहित पवार जी ने कहा है तो कुछ सोच समझ कर इसके ऊपर मैं कुछ नहीं कहूंगा लेकिन इतना ही कहता हूँ की बहुत लोगों का मूड बदल गया है और अलग अलग वक्त वो मेरे संपर्क में हैं और हमारी कोई निर्णय नहीं हुआ है इसलिए हम पार्टी के अंदर ही अंदर बात करेंगे थोड़ा सा नौ तारीख को हमारी महाराष्ट्र भारत रा, तो के राष्ट्रवादी कांग्रेस शरद चंद्र पवार पार्टी की एक्सटेंडेड वर्किंग कमेटी की मीटिंग नौ तारीख को होने वाली है और 10 तारीख को हमारा फाउंडेशन डे दस जून को हम आ, मनाने वाले हैं उसके बारे में अभी प्रेस कॉन्फ्रेंस में आपको सारा इंफॉर्मेशन मैं दूंगा उसमें ये सारे विचारों

तुम्हाला आघाडी पवार मिळाला विधानसभा जागांमध्ये महाविकास आघाडीला आघाडी आहे आणि महायुतीचं एकशे वीस जागांवरती आघाडी आहे त्यामुळे विधानसभेला हे जे काय तुम्हाला पूर्ण त्याच्यापेक्षा आणखी सुधारणा होईल कारण महाराष्ट्र सरकारबद्दल महाराष्ट्र जनते सरकार बदल जेवड़ा राग जास्त राग महाराष्ट्र सरकार बदल है फडणवीस ऑफरिंग टू रिजाइन फडणीस ने तो वो, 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 वो तो जो रिजाइन का क्या वो मुझे कुछ नहीं कहना है वो उनकी आंदोलनी बात करें कोई आज आवश्यकता नहीं है